आपके पास Realme Narzo 70 है, ये 70 सीरीज़ का कोई और फ़ोन है, तो यहाँ पे आप बैकग्राउंड नॉइज़ प्रॉब्लम को कैसे फ़िक्स कर सकते हैं। कॉलिंग के दौरान अगर आपको यहाँ पे बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा शोर सुनाई देता है, क्लियर आवाज़ नहीं आ पाती है, तो इसको फ़िक्स करने के लिए आप डायलर पे जाएंगे, 3 डॉट पे जाएंगे, सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, क्लिक कर लेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑफ़ रहता है या ऑन रहता है, तो आप यहाँ पे ऑन कर लेंगे, ठीक है। अगर कुछ इस टाइप से है तो आपको ऑन कर लेना है, तो आपको बैकग्राउंड की जो नॉइज़ है वो देखने को नहीं मिलती है, एकदम क्लियर साउंड आता है। इसे ऑन कर दिया है, इसके बाद बैक कर लेंगे। अब एक चीज़ और, यहाँ पे आप सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा और साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे जाएंगे, तो यहाँ पे आपको डॉल्बी एटमॉस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ये ऑन रखेंगे और यहाँ पे ना आप जिस चीज़ के शौकीन है वो सेलेक्ट कर लेंगे, तो आपको एक अलग ही फीलिंग देखने को मिलती है। जैसे कि मूवी वगैरह देख रहे हैं तो एकदम क्लियर वॉइस, जो भी डायलॉग वगैरह है वो सब अलग से सुनाई देते हैं, क्लियर एकदम, जैसे लगता है आप सिनेमा हॉल में बैठ के मूवी देख रहे हैं। तो इस टाइप से आप जिस चीज़ की शौकीन है वो सेलेक्ट कर लेंगे ऑप्शन। तो ऐसे भी करके आप यहाँ पे सराउंड साउंड को क्लियर कर सकते हैं। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आई बटन पर क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।